अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ हम लोग सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, फिट फाट होंगे। तो दोस्तों, हम अपने बर्ड्स के पास आ गए हैं। आप देख सकते हो मौसम यहाँ पे बदलना शुरू हो गया है, तो हम अपने बर्ड्स को रात को छुपाते हैं क्योंकि ये बाहर आउटडोर है, बाहर है, तो इनको ठंडी हवा लगती है। तो वो ठंडी हवा जो इनके लिए ख़तरनाक है, तो इस वजह से हम इनको इसलिए छुपा के हमने रखे हुए हैं ताकि इनको हवा नहीं लगे ठंडी। जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर दो और सपोर्ट कर दिया करो। तो दोस्तों, आते हैं अपने बर्ड्स के पास, तो उनका दाना वाना चेंज करेंगे। हमारे जो फिशर का पेयर है, जो बेबी था, वो भी इंशाल्लाह मुझे लगता है कुछ ही दिनों में अंडे दे देंगे, क्योंकि इन्होंने, आप देख सकते हो, कभी आपस में लड़ते हैं और कभी प्यार करते हैं एक दूसरे से, समझ ही नहीं आती इनकी। लेकिन अभी तक ये बच्चे, तो इस वजह से इनका ये मसला थोड़ा चल रहा है, आगे जाके ठीक हो जाएंगे। और हमारे कॉकटेल बर्ड्स ने भी अभी तक अंडा नहीं दिया, पता नहीं क्यों। तो चलते हैं, इनका दाना वाना चेंज करते हैं, फिर उसके बाद बजीज के बच्चे चेक करते हैं कि वो उनकी क्या सूरत हाल है। तो आप ये देख सकते हो, ये ल्यूटिनो रेड आइज है फिशर। ये अपने हेड जो है वो रेड करता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। तो दोस्तों, मैंने 2 दिनों से गंदुम इनको उबाल के रखी हुई थी, तो वो आज मैं इनको देता हूँ। सबसे पहले अलग अलग बर्तन में डालते हैं सारे, फिर इनको एक एक करके देते हैं। तो दोस्तों, गंदुम जो है वो इनके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ब्रीडिंग भी उससे फास्ट करते हैं और अंडे भी फर्टाइल होते हैं और सेहतमंद भी रहते हैं दोस्तों इससे। तो आप कोशिश किया करें अपने बर्ड्स को गंदुम खिलाया करें हफ्ते में 1 से 2 मरतबा। तो मैंने काफ़ी दिन हो गए थे, मैंने इनको गंदुम नहीं डाली थी। आप देख सकते हो कैसे सारे बर्ड्स आ गए माशाल्लाह। तो गंदुम इनकी फेवरेट चीज़ है दोस्तों, बहुत शौक से खाते हैं। बजीज़ हो गए, कॉकटेल हो गए, जो भी परिंदा हो गया वो गंदुम बहुत शौक से खाएगा। दोस्तों, चलते हैं, सभी बर्ड्स को गंदुम रखते हैं, फिर उसके बाद बजीज़ के बच्चे दिखाता हूँ आपको। और मैं भी देखता हूँ, मैंने भी नहीं देखे, दूसरा तीसरा दिन हो गया कि उनकी क्या सूरत हाल है। कॉकटेल को रखते हैं गंदुम, तो उसके बाद आगे जाते हैं। तो अभी देख सकते हो ये भी कैसे आई है गंदुम खाने के लिए। तो चलते हैं आगे, दूसरे से भी बर्ड्स को गंदुम देते हैं। हमें जाना भी है, तो इस वजह से थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं दोस्तों। तो ये जो ब्लू जो पेयर है, इसको मैंने बाहर रखा था, लेकिन दोस्तों ये पता नहीं इसको क्या हो गया था, ये फीमेल को बहुत ज़्यादा मारने लग गया था। तो इस वजह से हमने अंदर रख दिया। मैंने बोला जैसे नहीं दूसरे लव बर्ड को ये देख रहा हो और इस वजह से इसको मार रहा हूँ। तो उसके पाँव से भी खून निकाल दिया था, बहुत ज़्यादा उसको चोटें लगाई थी। तो दोस्तों, हम अंदर आ गए हम बजीज़ के केज में। तो अभी मटकियाँ चेक करते हैं क्या सूरत हाल है। तो इसके तो 2 ही बच्चे रह गए थे क्योंकि एक मर गया था। ये आप देख सकते हो, मेल और फीमेल बैठे हुए हैं दोनों। दूसरी मटकी चेक करते हैं। ये फादर घुसा हुआ है, बच्चों को खाना खिला रहा है। इसको बाहर निकालते हैं, बाहर निकल रहा है। तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि बच्चों को भी फिर से मोशन लग गया। ये क्या, एक बच्चा मुझे मरा हुआ लग रहा है दोस्तों, आप देख सकते हो, नीचे नज़र आ रहा होगा आपको। चलते हैं, सबसे पहले दूसरी मटकियाँ चेक करते हैं, फिर उसके बाद ये बच्चे निकालते हैं। तो ये इसके भी एक बच्चे अपने आप कोई फीडिंग नहीं करवा रही थी, तो वो भी आप देख सकते हो मर गया। तो दोस्तों, बस इसी चीज़ का डर रहता है, इस वजह से मैं डेली मटकियाँ चेक करता हूँ। तो अभी मैंने इनके सारे बच्चे इसमें रख दिए। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियोस पसंद आती होगी। लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।